Hello students, welcome to the e-learning class. Myself Anju Pandey, your business study teacher. Today I am going to discuss the 7th chapter of business studies, that is the directing. This is the 7th chapter of business studies. In this chapter I will cover the topic about the meaning of the directing, features and the importance of directing. So what is directing? This is the fourth function of the management. Means directing is the fourth function of the management. First function is planning, second is the organizing, third is staffing, and directing is the fourth function of the management. Clear? Now, when the directing will start? Directing will start when staffing comes to end. When the staffing functions comes to end, to select the proper person for a proper job, means select the person for a proper job, matlab select the person at particular job, then the directing function starts. Matlab jab apna staffing function khatam hota hai, humne right person for the right job ke liye select kar liya, then our start directing function starts. Now what is the directing? Directing means here, directing refers to instructing, guiding, communicating and inspiring the people so that the objectives can be achieved. Now means here, directing means instructing. Kisko instruct kar rahe? The employee who was appointed for a particular job. Instructing, guiding and communicating, matlab jab tak hum suppose select the particular person for a particular job, so when the work will be kab action starts hoga, jab we will direct, jab humko koi work denge, now you have to start the work, wo hota hai directing. Matlab kisi work ko karne ke liye unko motivate karna, encourage karna, guiding karna ki wo proper way se usko kar raha hai ki nahi, taki hamara jo organizational objective usko hum log achieve kar payenge. So here the three point, the instructing, guiding and the communicating and inspiring. Inspiring here means to motivate the employees, people, so that the objectives can be achieved. जो हमारा organizational objectives है, तभी achieved हो सकता है जब हम उस employee को properly motivate करें, guiding कर सकें, instructing कर सकें. ऐसा नहीं कि अगर particular कोई work दें तो उसको अगर हम सही से उसका देख रेख करें तभी हमको achieve goal कर पाएंगे, नहीं तो वो according to their own abilities they do their work, but the desired objective cannot be achieved in the organization. जो ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव है अगर वो प्रॉपरली गाइड करेगा, इंकरेज करेगा, तभी हम ऑब्जेक्टिव अचीव कर पाए, अदरवाइज वी विल नॉट एबल. क्लियर? सो इट इज अ डैट पार्ट ऑफ द मैनेजमेंट प्रोसेस विच इंश्योर द एफिशिएंसी एंड द इफेक्टिवनेस ऑफ द एम्प्लॉय. तो डायरेक्टिंग बोला है मैनेजमेंट का डैट पार्ट ऑफ द प्रोसेस है जिसमें हमारी एम्प्लॉय की एफिशियंसी और इफेक्टिवनेस जानते हैं. एफिशियंसी और इफेक्टिवनेस हमने पिछले क्लास में पढ़े होंगे. एफिशियंसी और मीन्स क्या होता है? टू परफॉर्म द जॉब ऑन ए कॉस्ट मैनर, मतलब वहां पर टाइम लिमिट नहीं देखा जाता है, ऑन द मतलब कुछ कम रिसोर्स विदाउट वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज टू परफॉर्म द, मतलब लो कॉस्ट में हम लोग वर्क परफॉर्म करना. इफेक्टिवनेस मतलब कंप्लीट द वर्क ऑन टाइम विदाउट इंटरफेस अबाउट द रिसोर्स, मतलब टाइम कॉस्ट नहीं देखा, जितना भी कॉस्ट हो लेकिन हमको टाइम को वर्क कंप्लीट होना चाहिए, दैट इज द मीनिंग ऑफ एफिशिएंसी. तो यहाँ पर डायरेक्टिंग हमारा एम्प्लॉय का एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस दोनों को जज करता है कि वेदर आर द एम्प्लॉय आर परफॉर्मिंग द वर्क ऑन टाइम और इन अ कॉस्ट मैनर और नॉट. क्लियर? इट इज ऑल्सो द मैनेजमेंट इन एक्शन. डायरेक्टिंग इज टेलिंग द पीपल वॉट टू डू एंड वॉचिंग वट दे डू इट. मीन्स हियर डायरेक्टिंग मीन्स मतलब आप किसी पीपल को पर्टिकुलर वर्क दे रहे हो, मतलब व्हाट टू डू, आप क्या करना चाहते हो, मतलब कौन सा काम आपको दिया जा रहा है, और उसके बाद उसको कंटिन्यूसली वॉचिंग करना. वॉचिंग मतलब मोटिवेट करना, सुपरवाइज करना और लीडिंग करना ताकि वो डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव अचीव करें, दैट इज नोन एज द डायरेक्टिंग. क्लियर? तो डायरेक्टिंग टू द बेस्ट ऑफ दर एबिलिटी, मतलब डायरेक्टिंग में होता है कि टू मोटिवेट, सुपरवाइज एंड लीडिंग द एम्प्लॉय और एंकरेज द एम्प्लॉय टू अचीव द डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव. तो एज जो हम लोग बोलते हैं कि हमारा जो मैनेजमेंट फंक्शन जो हो रहा है
प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग ये सिर्फ पेपर वर्क है, लेकिन हमारा डायरेक्टिंग क्या है? डायरेक्टिंग इज टू स्टार्ट द वर्क, मतलब डायरेक्टिंग से हमारा वर्क स्टार्ट हो रहा है। नाउ द मशीन द वर्कर्स वर अपॉइंटेड फॉर ए पर्टिकुलर जॉब, नाउ इट्स टाइम टू कन्वर्ट योर वर्क इंटू एक्शन, मतलब अपना जो वर्क आपको दिया रहा है अब उनको एक्शन से मतलब एज अ परफॉर्म करना है, क्लियर? दैट इज नोन एज अ डायरेक्टिव। सो दिस इज द मीनिंग ऑफ डायरेक्टिव। इट इज ऑल्सो नोन एज मैनेजमेंट इन एक्शन। इसको डायरेक्टिंग को मैनेजमेंट इन एक्शन भी कहा जा रहा है। क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि यहाँ पर हमारा वर्क एक्शन में कन्वर्ट हो रहा है, क्लियर? इसलिए डायरेक्टिंग को एज ए मैनेजमेंट एक्शन भी कहा जा रहा है। नेक्स्ट वी विल कम टू द टॉपिक, दैट इज द फीचर्स ऑफ डायरेक्टिंग। फीचर्स ऑफ डायरेक्टिंग में डायरेक्टिंग इनिशिएट द एक्शन। तो इनिशिएट मीन स्टार्ट। तो डायरेक्टिंग का हमारा फंक्शन क्या होता है? हमारा कि हमारा जो वर्क है उसको एक्शन लेना, मतलब वर्क को परफॉर्म करके दिखाना है। आफ्टर कंप्लीटिंग द स्टाफिंग फंक्शंस ऑफ द मैनेजमेंट, द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इज टू हाउ द इंटायर ह्यूमन मशीनरी मूव्स। तो आफ्टर कंप्लीटिंग द स्टाफिंग फंक्शन, जब हमारा सिलेक्शन हो गया, राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब अकॉर्डिंग टू द क्वालिफिकेशन हो गया ना, अब ये हो रहा है कि ह्यूमन मशीन जो अपॉइंट किया है राइट पर्सन के, उसको कैसे कौन सा वर्क दिया जाए ताकि वो कर ले, ठीक है? उनको जॉब भी बता दिया आपका यह जॉब, लेकिन नाउ द टाइम कम्स टू गिव द वर्क टू परफॉर्म, क्लियर? सो इट इज हाउ द इंटायर ह्यूमन मशीनरी मूव, किस तरह से ह्यूमन मशीनरी को मूव किया, कैसे इनको बढ़ाया जाए, क्लियर? सो इट इज द डायरेक्टिंग हू इनिशिएट और स्टार्ट द एक्शन। तो डायरेक्टिंग ही है जो हमारा वर्क को स्टार्ट कर रहा है। विदाउट स्टार्टिंग दिस वी कैनॉट परफॉर्म द वर्क। तो डायरेक्टिंग, बिना डायरेक्टिंग जब तक हम गाइड नहीं करेंगे, इंस्ट्रक्ट नहीं करेंगे वर्कर को, हमको वो वर्क हमारा आगे नहीं बढ़ेगा। जो भी वर्कर रहेगा सिलेक्शन के बाद, उनको एटलीस्ट एक बार बोला तो जाएगा, नाउ यू हैव गिवन दैट पर्टिकुलर वर्क, यू हैव टू कंप्लीट दैट पर्टिकुलर वर्क इन दैट पर्टिकुलर टाइम, क्लियर? तो जब तक वो डायरेक्शन नहीं मिलता है, तो हु विल डायरेक्ट दिस? द मैनेजर विल गिव इन ऑल द डायरेक्शन टू द सबॉर्डिनेट, क्लियर? तो ये होता है हमारा इनिशियल, मतलब डायरेक्शन होता है हमारा जो एक्शन को स्टार्ट करता है, क्लियर? नाउ बाय गिविंग इंस्ट्रक्शन द मैनेजर गेट द वर्क स्टार्टेड इन द ऑर्गेनाइजेशन। तो बाय गिविंग द इंस्ट्रक्शन देने के बाद मैनेजर स्टार्ट देयर वर्क टू इनटू एक्शन, क्लियर? सो दिस इज द फर्स्ट फीचर ऑफ द डायरेक्टिंग। सेकेंड फीचर, डायरेक्टिंग टेक्स प्लेस एट एवरी लेवल ऑफ मैनेजमेंट। तो हियर द डायरेक्टिंग डिस्कस दैट डिक्लेयर दैट इट इज रिक्वायर्ड एट ऑल लेवल ऑफ मैनेजमेंट, दैट इज टॉप लेवल मैनेजमेंट, मिडिल लेवल और लोअर लेवल। डायरेक्टिंग हम लोग को हर जगह में, टॉप लेवल मैनेजमेंट gives direction to the middle level, to his subordinate, and the middle level give to his subordinate, and the subordinate give his directing to the to his employee, clear? So top level kisko dega? Top level middle level ko denge, middle level subordinate level lower level mein denge, and the lower level again given the instruction to the employee. So here the directing is required at all level in management. Aisa nahi ki top level mein zarurat hai ya lower level mein hi hai. बहुत लोग सोचते हैं कि नहीं, डायरेक्टिंग हम लोग को वर्क सिर्फ लोअर लेवल में इंस्ट्रक्शन, ऐसा नहीं है। डायरेक्टिंग हमारा हर लेवल में जरूरत है, चाहे वो टॉप लेवल हो चाहे लोअर लेवल हो, क्लियर? सो डायरेक्टिंग इज अ परवेसिव एज इट परफॉर्म बाय द मैनेजर एट ऑल लेवल एंड इन ऑल द लोकेशन। मतलब डायरेक्टिंग इज अ परवेसिव एंड इट इज रिक्वायर्ड एट ऑल लेवल एंड इन ऑल लोकेशन, क्लियर? एवरी मैनेजर हैज टू सुपरवाइज, गाइड, मोटिवेट and communicate with his subordinate. मतलब जितने भी managers हैं वो हर subordinate को supervise चाहिए, guidance चाहिए, instruction चाहिए और motivate चाहिए। चाहे top level कोई भी instruction अगर अपने middle level को दे रहे हैं, तो उनको वो भी properly top level को देखना है कि middle level में वो guide करना है कि वो कैसे work कर रहे हैं, अगर कोई जरूरत है तो उसको help करना है, फिर उनको motivate करना है कि आप बहुत अच्छा कर सकते हो ताकि आप उस goal को achieve करें। अगर मोटिवेट इम्प्लॉय के लिए बहुत जरूरी है, अगर मोटिवेट नहीं करें तो इम्प्लॉयज में वो हमेशा ये हो जाता है कि उसको कैसे हम
अचीव करेगा। मोटिवेट होना बहुत जरूरी हर एम्प्लॉय के अंदर। इफ यू विल मोटिवेट द एम्प्लॉय देन यू कैन एबल टू अचीव द डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव। क्लियर? सो मोटिवेट एंड कम्युनिकेट। कम्युनिकेट मीन्स आपको हमेशा जो सुपीरियर एंड सबोर्डिनेट रिलेशन है हमेशा एक कम्युनिकेशन होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने एक जॉब दे दिया उसके बाद जब रिजल्ट आ रहा तब आप देखा, ऐसा नहीं। बीच बीच आपको कम्युनिकेट करना पड़ना चाहिए, सबोर्डिनेट को देखना है कि आप क्या वर्क कर रहे हैं, कैसे परफॉर्म कर रहे, वेदर आप जो वर्क कर रहे हो वो सही से चल रहा है या नहीं है, या आप जो जो गोल्स है ऑर्गेनाइजेशन उसके प्रति आप वर्क करें कहीं और करें। तो ये हमारा कम्युनिकेशन होने से सबूत के अंदर भी एक तरह का धारणा कि हाँ नहीं हमको सुपीरियर से हमारा वो क्या वर्क कंप्लीट करे वो पूरा देखे। तो ये भी एक जरूरी है कि देयर मस्ट बी अ कम्युनिकेशन बिटवीन द सबोर्डिनेट एंड द सुपीरियर। क्लियर? विच इज सबोर्डिनेट टू गेट द थिंग डन, मतलब जो भी वर्क दिया जा रहा है वो पूरा चीज वर्क होना चाहिए। दिस इज द सेकेंड फीचर ऑफ द डायरेक्टिंग दैट इज कंसल्टिंग टेक प्लेस एट एवरी लेवल ऑफ मैनेजमेंट। नाउ फर्स्ट, डायरेक्टिंग इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस। नाउ हाउ द डायरेक्टिंग इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस, आप लोग बोलते हैं ना कि जैसे डायरेक्टिंग क्यों कंटिन्यूअस प्रोसेस बोला गया, क्यों बोला गया डायरेक्टिंग को कंटिन्यूअस प्रोसेस, क्योंकि ऐसा नहीं कि आप एक बार इंस्ट्रक्शन दे दिए वर्कर्स को देन द वर्कर्स उसी मेथड से प्रोसेस वर्क करता, नहीं। आपको लगातार उनको अगर आपने इंस्ट्रक्शन दिया है तो उसको आपको सुपरवाइज भी करना पड़ेगा कि वर्कर्स हमारे अकॉर्डिंग टू द रूल्स और रेगुलेशंस में वर्क कर रहे हैं कि नहीं, और जो हमने डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव बनाया है ऑर्गेनाइजर उसको लिए अचीव करने के लिए उन्होंने मेहनत कर रहे थे, तो वो चीज होता है कि कंटेंट। मतलब वो ऐसा नहीं कि आपने एक बार इंस्ट्रक्शन दे दिया आप रेस्ट हो गया। द मैनेजर हैव टू फर्स्ट गिव द इंस्ट्रक्शन देन सुपरवाइज द एम्प्लॉय, मोटिवेट द एम्प्लॉय, लीडिंग द एम्प्लॉय। लीडिंग मतलब लीडरशिप वाला इंकरेज करना है कि किस तरह से आपको वर्क को अचीव करना है, मतलब गोल्स को अचीव करना है। क्लियर? तो डायरेक्टिंग इज अ कंटिन्यूस प्रोसेस एज अ मैनेजर कैनॉट जस्ट रेस्ट आफ्टर इशूइंग ऑर्डर्स एंड इंस्ट्रक्टिंग। मतलब बोला गया मैनेजर कहीं भी वो इस वर्क को इंस्ट्रक्ट करने के बाद रेस्ट नहीं ले सकता है। ही हैज टू कंटिन्यूसली सुपरवाइज एंड मोटिवेट हिज सबोर्डिनेट्स continuously to take a step to make sure that the work carried out properly or not. अगर हम जितना time spend करेंगे directing में employees को उतना ही जल्दी हमारा work spend होगा complete होगा। Suppose आपने कोई work दे दिया, instruction दे दिया, आप उसके बीच में मतलब 15 दिन के बोला आपको work, उसके बीच में आप कभी भी subordinate से नहीं बात किए, ना उनको guide किए, ना motivate किए, क्या आपका वर्क वो गोल जो पर्टिकुलर वर्क आपने एम्प्लॉय कर दिया तो क्या अचीव होगा? कभी नहीं होगा, क्योंकि एम्प्लॉय जानता कि मैनेजर रेस्ट ले रहा तो हम भी थोड़ा सा रेस्ट ले लें तो वर्क तो कंप्लीट होगा, ऐसा नहीं। लेकिन अगर मैनेजर आपको वर्क इंस्ट्रक्शन करने के बाद आपको टोटली गाइड कर रहा है, मोटिवेट कर रहा है, आपको इंकरेज कर रहा है कि आपका वर्क ऐसा हो रहा है, देन यू विल एबल टू कम्प्लीट द पर्टिकुलर जॉब ऑन पर्टिकुलर टाइम, तभी आप उस पर्टिकुलर टाइम पर अपना वर्क को कंप्लीट कर सकते हैं, अदरवाइज यू विल नॉट। तो डायरेक्शन इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस, डायरेक्शन हमेशा कंटिन्यूअस प्रोसेस है, जब तक वर्क नहीं कंप्लीट हो रहा तब तक डायरेक्शन का प्रोसेस चल रहा है। क्लियर? सो द नेक्स्ट फीचर्स ऑफ द डायरेक्टिंग दैट इज डायरेक्टिंग फ्लो फ्रॉम टॉप टू बॉटम, मीन्स द डायरेक्टर हैज फ्लो फ्रॉम टॉप लेवल मैनेजमेंट टू द लोअर लेवल मैनेजमेंट। मतलब यहाँ पर जो डायरेक्टिंग मतलब टॉप लेवल वाले, यहाँ पर डायरेक्टिंग किसको होता है, जो सुपीरियर होता है वो इंस्ट्रक्शन देता है एज अ सुपीरियर को। मतलब द डायरेक्टिंग स्टार्ट विद अ टॉप लेवल मैनेजमेंट एंड एंड एट अ सुपरवाइजर लेवल, मतलब जो इंस्ट्रक्शन कहाँ से मिलता है, टॉप लेवल मैनेजमेंट से, लेकिन कहाँ पर जाकर खत्म होता है, एट द एंड ऑफ द सुपरवाइजर लेवल, मतलब लोअर लेवल मैनेजमेंट। क्लियर? सो डायरेक्टिंग फ्लो फ्रॉम टॉप टू बॉटम, it starts from top level management and end at a supervisor level. Clear? So directing kyun kaha bola gaya, ye hamara top level management se start hota hai aur supervisor level mein end hota hai. Kyun? Super level matlab inka managers kya hota hai, instruction kaun deta hai, top level management, wo apne subordinates ko dete hain. Clear? Aur supervisor ka kya kaam hota hai, wo usko kaam hai ki jo instruction mila usko work ko perform karna hai. So direction is always flow from top to bottom. This is the another feature of the directing.
the fifth features of the diet is that is performance oriented. Performance oriented means here a directing judge the performance of the employee. मतलब employee का performance को देखता है कि कौन सा employee कितना अच्छा work perform कर रहा है. मतलब उनकी क्वालिफिकेशन के हिसाब से वो अकॉर्डिंग टू द वर्क कर रहा है कि नहीं. तो इट इज ऑल्सो अ परफॉर्मेंस ओरिएंटेड. इट इज अ परफॉर्मेंस ओरिएंटेड. द मेन मोटिव ऑफ द डायरेक्टिंग इज टू ब्रिंग इन द एफिशिएंसी इन द परफॉर्मेंस. मतलब मेन मोटिव डायरेक्टिंग का क्या होता है, टू ब्रिंग द एफिशिएंसी इन द एम्प्लॉय. मतलब एम्प्लॉय में एफिशिएंसी ला रहा. मतलब एफिशिएंसी मतलब यहाँ पर उनके में उत्साह देना, मतलब वो उस वर्क को करने के लिए क्षमता है कि नहीं. मतलब उनके में नॉलेज बढ़ा रहा है, एक्सपीरियंस बढ़ा रहा है. डायरेक्टिंग कन्वर्ट द प्लांट इनटू परफॉर्मेंस. मतलब जो हमारा प्लांट है ऑर्गेनाइजेशन का, उसको परफॉर्मेंस मतलब एक्शन में कन्वर्ट करना, ये डायरेक्टिंग का काम है. तो विदाउट डायरेक्टिंग द प्लांट रिमेन्स सेम. मतलब कुछ नहीं है. प्लानिंग तो हमारा पेपर वर्क है, ऑर्गेनाइजिंग भी पेपर वर्क. मतलब अरेंजमेंट कर दिए. तो जब तक प्लानिंग मतलब कोई प्लांट मतलब पर्टिकुलर प्लांट को प्लानिंग तो एकदम टोटली पेपर वर्क है. उसको हम लोग पर्टिकुलर पेज पर लिख दें कि हमारा ऑर्गेनाइजेशन में इस वर्क को करना है. देन ऑर्गेनाइजेशन अरेंजमेंट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स. अगर ह्यूमन रिसोर्स पूरा मशीन सुशीन सब ला गए तो हमने सिलेक्शन भी कर लिया पर्टिकुलर वर्क. लेकिन जब तक हम डायरेक्ट नहीं करेंगे पीपल्स को वो वर्क कैसे कन्वर्ट करना, तो वो मशीन हमारा सब रह जाएगा एज इक्वल. मतलब उसको वर्क नहीं परफॉर्म. तो डायरेक्टिंग इज दैट कन्वर्ट द प्लांट इंटू एक्शन. क्लियर? सो दीज आर द फीचर्स ऑफ द डायरेक्टिंग. द नेक्स्ट पॉइंट इज इम्पॉर्टेंट. मतलब डायरेक्टिंग का क्या इंपॉर्टेंस है मैनेजमेंट में. वट आर द इम्पॉर्टेंट. फर्स्ट इट इनिशिएट द एक्शन. इनिशिएट मीन द डायरेक्टिंग फंक्शन स्टार्ट टू गाइड द एम्प्लॉय. मतलब डायरेक्टिंग का कब शुरू होता है, जो भी प्लांट है डायरेक्टिव वर्क स्टार्ट टू कन्वर्ट द प्लांट इंटू एक्शन. द डायरेक्शन ऑफ द वर्कर्स मतलब डायरेक्टिव गिविंग द इंस्ट्रक्शन टू द एम्प्लॉय टू कन्वर्ट द योर पर्टिकुलर वर्क इंटू द एक्शन. मतलब यहाँ पर डायरेक्टिंग का क्या होता है, जो हमारा वर्क होता है, जो अरेंजमेंट हुआ है, जो हमारा प्लानिंग बना है, उसका नाम काम आ गया द मैनेजर टू इंस्ट्रक्ट योर एम्प्लॉय टू परफॉर्म योर वर्क. मतलब अपना यहाँ पर वर्क किया गया. Now you have another function comes here. Now the manager has to instruct all the employee or subordinates to perform their work according to their plan. Now it's a time to action of work. मतलब action में writing says का मतलब कि आपका plan का actions करना, मतलब work का start होना. मतलब the as well as the directing is not come, our work will be remain as usual. डायरेक्टिंग आने से हमारा प्लान का वर्किंग प्रोग्रेस स्टार्ट हो जाता है कि अब नाउ द इंस्ट्रक्शंस वाज गिवन बाय द सुपीरियर टू परफॉर्म द पर्टिकुलर टास्क टू अचीव द डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव. दैट इज नोन एज द इनिशिएट. इनिशिएट एक्शन मतलब स्टार्ट द एक्शन. द वर्क हैव टू परफॉर्म बाय द एम्प्लॉय टू अचीव द डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव. मतलब व्हेनेवर द इंस्ट्रक्शन गिवन बाय द मैनेजर द वर्क विल बी स्टार्ट. As long as the manager will not instruction give a direction to the employee, the work will be remain same as usual. Clear? The first the most important function that the directing initiates the actions of the work. Clear? Next, to intrigue the employee. Intrigue the employee means here the each and every level of management. There are the superior and the subordinate. मतलब हर level में एक employee है. हर की एक अपनी अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया है. तो यहाँ पर डायरेक्टिंग का काम है कि हर लेवल में इंटीग्रेटिव मतलब कोऑर्डिनेट मैनर होना चाहिए. ऐसा नहीं कि जो मैनेजर एट अ टॉप लेवल में वो अपना उनके पास पावर ज्यादा है तो वो ज्यादा सबोर्डिनेट्स को इल्ट्रेट करें, तो ऐसा कुछ नहीं है. जो भी हो जो टॉप लेवल मैनेजमेंट जिसकी अथॉरिटी जिस लेवल तक है वहीं तक करना है. ऐसा नहीं कि आप लोअर लेवल्स को डिसओबे करें कुछ भी उनको साथ करें, ऐसा कुछ है. तो यहाँ पर डायरेक्टिंग का काम है टू इंटीग्रेट द एम्प्लॉय वेदर दे बिलोंग टू द टॉप लेवल और द लो लेवल मैनेजमेंट. चाहे वो टॉप लेवल मैनेजमेंट के एम्प्लॉय चाहे लो लेवल पे, देयर मस्ट बी अ कोऑर्डिनेशन बिटवीन द एम्प्लॉय टू अचीव द डिजायर्ड गोल ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. इफ देयर इज नो कोऑर्डिनेशन मैनर्स इन द
employ, so we cannot achieve the desired objective. क्यों? अगर हम लोग में coordination manners top level और lower level में नहीं रहेगा तो क्या हम desired objective कर पाए? तो सपोज नहीं कर पाए. क्यों? क्योंकि जो मैनेजर अगर सपोज उनका कोऑर्डिनेशन रिलेशन अच्छा नहीं हुआ तो क्या करेंगे, वो अपना जो भी वर्क होगा जो मैनेजर देगा अगर सबोर्डिनेशन, वो सबोर्डिनेशन उसको अच्छी तरह से परफॉर्म नहीं करेगा, ऐसे ही कर देगा कि नहीं वह देगा. अगर अगर उसमें कोऑर्डिनेशन रिलेशन अच्छा रहा, उनको मोटिवेट करते अच्छे से, तो उसमें क्या होता है कि इम्प्लॉय को होता है कि नहीं हमारे जो सुपरवाइजर है बहुत अच्छे से हमसे बात मोटिवेट करे, गाइड करे, तो हमको भी उस वर्क को अच्छे से परफॉर्म करना ताकि हमको एक डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सके. तो देर मस्ट बी अ इंटीग्रेट रिलेशनशिप बिटवीन, तो हु क्रिएट्स द इंटीग्रेट रिलेशनशिप बिटवीन द एम्प्लॉय, द डायरेक्टर क्रिएट्स द इंटीग्रेट रिलेशनशिप बिटवीन द एम्प्लॉय. सो दिस इज अनदर इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ द डायरेक्टर, टू इंटीग्रेट द एम्प्लॉय रिलेशनशिप. क्लियर? नेक्स्ट, मीन्स ऑफ मोटिवेशन. क्लियर? द मीन्स ऑफ मोटिवेशन मीन्स each and every level of the level of management has to give an instruction to perform the task. मतलब directing का काम क्या है? Instruction देखना, order देना. तो ऐसा नहीं कि आप कोई work को order के हिसाब से देना है, मतलब आपको इस तरह से instruction करना है, motivate करना है कि नहीं we are the all the workers of the organization and we work together to achieve the goals. मतलब हम लोग को मिलके एक काम करना है. मतलब अगर इसके मैं ऑर्डर नहीं, मतलब एज अ मालिक की तरह ऑर्डर नहीं देना है कि बस ऑर्डर दे दे आपको वर्क करना. अगर आपको मोटिवेट करना है तो वी हैव टू कम्युनिकेट विद द सबोर्डिनेट एंड देन वी हैव टू परफॉर्म द वर्क. मतलब उनको एंकरेज करना इन ए पीसफुल मैनर, मतलब बहुत ही नम्रता से उससे उनसे बात करना ताकि वो उस गोल को, डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव को अच्छे से वो अचीव करे. ऑर्डर की तरह नहीं देना है कोई वर्क, तभी वो एम्प्लॉय मोटिवेट सोच सकते. टू मोटिवेट द एम्प्लॉय इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फंक्शन ऑफ द डायरेक्टिंग. मतलब आपको डायरेक्टिंग में मोटिवेट करना, मतलब सुपरवाइजर का काम है कि वो एम्प्लॉय को मोटिवेट करे. कैसे मोटिवेट करना, किस तरह से एम्प्लॉय को मोटिवेट करे ताकि वो पर्टिकुलर वर्क जो दिया गया वो बहुत ही अच्छे तरह से उसको अचीव कर सके, उसे बोलते हैं मोटिवेट. मतलब एंकरेज करना, मतलब उत्साह देना एम्प्लॉय में ताकि वर्क को परफॉर्म करे बहुत अच्छे से. क्लियर? सो डायरेक्टर इज ऑल्सो द वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट फंक्शन ऑफ द मोटिवेशन, टू क्रिएट अ मोटिवेशन अमंग द एम्प्लॉय. नेक्स्ट, बैलेंस इन ऑर्गेनाइजेशन. बैलेंस इन ऑर्गेनाइजेशन मीन्स ईच एंड एवरी लेवल ऑफ द वर्कर्स हैव अ ऑथोरिटी टू परफॉर्म द पर्टिकुलर टास्क. मतलब हर लेवल का एक अपना टास्क, पर्टिकुलर टास्क होता है कि परफॉर्म करना, उनको एक ऑथोरिटी मिलता है टू परफॉर्म द. तो उसमें ऑर्गेनाइजेशन में टॉप लेवल और लोअर लेवल में ऑर्गेनाइज, मतलब जो लोअर लेवल चाहते हैं तो ऐसा भी ना हो कि हर चीज जो टॉप लेवल ही बोले वो लोअर लेवल ही माने. ऐसा कभी कभी ऐसा भी होता है जो लोअर लेवल अगर सबोर्डिनेट कोई अपना वर्क परफॉर्म कर रहा है तो उसमें अगर कुछ चेंजेस आ रहा है तो उसमें भी उनको भी टॉप लेवल को सुनना चाहिए कि वो चीज हाँ कर रहे सही है कि नहीं है. तो वो उसमें अगर बैलेंस रहेगा तभी ये ऑर्गेनाइजेशन स्मूथली रन कर पाए, नहीं तो नहीं रहा. अगर सिर्फ टॉप लेवल अपनी मनमानी सब चार कर रहा है तब भी वो ऑर्गेनाइजेशन रन करने में बहुत दिक्कत हो जाए. वो सब वर्कर्स के लिए बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, मैनेजर्स को भी, कि वो वर्क अच्छा नहीं कर पा पाए. सपोज सबकी जो अपनी अथॉरिटी है तो वो अपनी अथॉरिटी के हिसाब से उनको वर्क परफॉर्म. सपोज कभी ऐसा होता है, फॉर एग्जाम्पल बता रहे हैं जैसे सेल्स मैन है तो वो अपनी सेल्स को इंक्रीज करने के कभी कभी प्राइस पे रिडक्शन करे ताकि हमारा सेल्स इंक्रीज है. लेकिन जो टॉप लेवल मैनेजमेंट है वो कहते हैं नहीं सेल्स में हम प्राइस पे रिडक्शन नहीं करें क्योंकि हमारा रेवेन्यू कम आएगा, हमारा इनकम कम होगा. तो इसमें भी कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है दोनों में. लेकिन इसमें मैनेजर्स को डायरेक्टिंग क्या करता है, वो दोनों को हेल्प करता है ताकि हमारा बैलेंस ऑर्गेनाइजेशन हो, ताकि दोनों को समझा सके ताकि किस तरह से हम ऑर्गेनाइजेशन में काम करें ताकि हमारा सेल्स भी इंक्रीज हो, हमारा रेवेन्यू भी इंक्रीज हो. तो वो दोनों को मोटिवेट, मतलब गाइड करता है. तो ये डायरेक्टली ही हमारा इस चीज को गाइड कर सकता है कि हमारा ऑर्गेनाइजेशन में जो लोअर लेवल और टॉप लेवल में है एक बैलेंस बना रहे ताकि जो कोई भी अगर न्यू पॉलिसी अडॉप्ट करना है तो उसको हम कैसे इन लोग के साथ अडॉप्ट कर सके. That is known as a balance of power. This is also the important function of the directing to balance the organizations between the top level management and the lower level management. Clear? Next, to facilitate the change. To facilitate the change, sometimes the new policy was adopted
which creates a problem for the workers. मतलब कहीं कभी ऐसा पॉलिसी चेंज हो जाए जो हम ना वर्कर्स अडॉप्ट नहीं करना चाहे. तो ये हमारा क्या, सपोज आप पहले था रिटेन वर्क से होता था, जब न्यू कंप्यूटर सिस्टम आया तो फिर वर्कर्स को बोला गया कि आप यू हैव टू ऑल ऑफ यू हैव टू परफॉर्म द वर्क ऑन द कंप्यूटर. तो उस समय वर्कर्स को बहुत डिफिकल्ट फेस थी क्योंकि कंप्यूटर का एक पेपर वर्क से डायरेक्ट कंप्यूटर में अकाउंट बनाना तो उसे बहुत सा प्रॉब्लम होता है क्योंकि उसे कुछ उसके बारे में जानते नहीं. तो ये डायरेक्टिंग होता है, डायरेक्टिंग ऐसा पर्सन है, फंक्शन है जो वर्कर्स को मोटिवेट करता है, गाइड करता है कि हम आपको इस चीज को सिखाएंगे, नाउ यू हैव टू परफॉर्म दैट. अगर आप डायरेक्टिंग नहीं बताएंगे तो वो वर्क को करने में उनको बहुत है. तो जो डायरेक्टिंग है उनको ऐसा वर्क करता है जो हमारे एम्प्लॉय को न्यू चेंजेस को एडेप्ट करने में इजी हो जाता है. क्यों? क्योंकि वो गाइड करता है, इंस्ट्रक्ट करता है, किस तरह से वर्क सिखाता है. ये पूरा काम किसका है? डायरेक्टिंग का काम है. वो किस तरह से एम्प्लॉय को अपना वर्क होगा, न्यू चेंजेस क्या आ रहा है, न्यू टेक्नोलॉजी क्या आ रहा है, तो उनको एज अ ट्रेनिंग या गाइडेंस देते हैं, इंस्ट्रक्शन देते हैं किस तरह से आपको परफॉर्म करना है, देन यू हैव टू परफॉर्म दैट. तो ये हमारा एक और फंक्शन है टू फैसिलिटेट द चेंज, इम्पॉर्टेंट फंक्शन ऑफ द डायरेक्टिंग. मतलब ये हमारा भी एक डायरेक्टिंग का बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है जो हमारे एम्प्लॉय को गाइड कर रहे हैं. मतलब गाइड कर रहे हैं, कोई भी टेक्नोलॉजी आ रहा है उसको चेंज करने में गाइड कर रहे हैं, टू हेल्प कर रहे हैं ताकि हम लोग जो भी न्यू टेक्नोलॉजी से हम लोग कोई वर्क करेंगे तो हम लोग वो चीज़ को जल्दी अचीव कर सकते हैं, गोल्स को मतलब कम टाइम में अच्छा रिजल्ट अचीव कर सकते हैं. अगर इस तरह से इंस्ट्रक्ट करते हैं एम्प्लॉय को तो हम लोग का एम्प्लॉय भी खुश होगा कि हाँ हम लोग को लो एफर्ट्स में हम लोग अच्छा वर्क कर सकते हैं. तो उन लोग को इंस्ट्रक्शन ऐसा चीज़ है कि हम गोल्स से उनको प्रभावित कर सकते हैं ताकि हम लोग उस गोल को अचीव कर सकें. क्लियर? सो डायरेक्टिंग इज ऑल्सो फैसिलिट हेल्प टू फैसिलिट द चेंजेस ऑफ द न्यू टेक्नोलॉजी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. क्लियर? सो स्टूडेंट कम टू आवर नेक्स्ट टॉपिक. आवर नेक्स्ट टॉपिक इज दैट इज द एलिमेंट ऑफ डायरेक्टिंग. सो व्हाट आर द एलिमेंट्स ऑफ डायरेक्टिंग? द एलिमेंट ऑफ डायरेक्टिंग आर सुपरविजन, मोटिवेशन, लीडरशिप एंड कम्युनिकेशन. They are the four elements of directing. But in your syllabus, you have to learn only the three elements of directing. The supervision is omitted from your syllabus, so we will not discuss about that topic. We will discuss only the three topics, that is the motivation, leadership, and the communication. So first we will discuss about the motivation. What is motivation? Motivation, as we already know, the motivations, the इंटरनल फीलिंग मतलब मोटिव, मतलब किसी को एंकरेज करना, किसी चीज के लिए प्रोत्साहित करना, उसको बोलते हैं मोटिवेशन. तो इन ऑर्गेनाइजेशन व्हाट इज हाउ द मोटिवेशन वर्क. हम लोग को ऑर्गेनाइजेशन से मोटिवेशन का क्या जरूरत है? एम्प्लॉय को क्यों मोटिवेट किया जाए? क्यों ऐसा क्या वर्क है क्यों हम लोग को मोटिवेशन है? तो वो वी विल डिस्कस इन दिस टॉपिक. तो फर्स्ट वी नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मोटिवेशन. मोटिवेशन मीन्स इट कैन बी डिफाइंड एज अ स्टिम्युलेटिंग, inspiring and inducing the employee to perform to their best capacity. Means here the employee have to inspired, matlab inspire inspiration diya ja raha hai to achieve their ability at the best of their capacity. Matlab jo bhi goal apne best ability ke hisab se aap apne goals ko achieve karo, that is known as a motivation. Matlab andar se aapka internal feeling se aapko motivate ho raha hai ki ha ye work hum kar sakte hain, humko karna hai. That is known as a motivation. मतलब एक तरह से बाहर से आपको प्रेरणा मिलता है, लेकिन जब तक आप अंदर से आपको नहीं मोटिवेट हो गए, यू विल नॉट एबल टू परफॉर्म दैट पर्टिकुलर वर्क. मतलब आप लोग एज ए जनरल्स में आप लोग स्टडीज कर रहे हो तो उसमें भी आपको एक तरह से मोटिवेट मिलना है कि अगर पढ़ोगे तो अच्छा तुम लोग को जॉब मिलेगा, आपका करियर अच्छा बनेगा. लेकिन जब तक आप लोग अंदर से मोटिवेट नहीं होगा, अपने से नहीं करोगे कि हाँ हमको करना है, यू विल नॉट एबल टू अचीव दैट गोल. अगर आपको इंटरनल फीलिंग्स रहेगा कि हाँ इंटरनल मोटिवेशन आपको मिलेगा, तभी आप उस वर्क को और गोल्स को अचीव कर सकते हो. तो मोटिवेशन इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फंक्शन ऑफ द डायरेक्टिंग टू अचीव द डिजायर्ड गोल ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. यस, इट कैनॉट बी सॉरी मोटिवेशन इज अ साइकोलॉजिकल टर्म विच मीन्स इट कैनॉट बी फोर्स ऑन एम्प्लॉय. मोटिवेशन बोला गया एक साइकोलॉजिकल टर्म जो एक मानसिकता है जो कभी भी फोर्सली हम एम्प्लॉय को नहीं अप्लाई कर सकते. हम फोर्सली कोई वर्क किसी से नहीं करा सकते.
अगर एम्प्लॉय के ऊपर हम फोर्सली बोला आप पर्टिकुलर वर्क उस वर्क को करो, तो वो एम्प्लॉय करेगा तो, लेकिन उस जो हम लोग डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव जो चाहते हैं वो नहीं अचीव होगा जब तक एम्प्लॉय के अंदर वो फीलिंग नहीं है कि नहीं हमको ये वर्क करना है, तभी वो हमारा जो ऑर्गेनाइजेशनल गोल है तभी अचीव करा है। क्या बोला, मोटिवेशन कैन नॉट बी फोर्सली अप्लाई ऑन एम्प्लॉय, इट कम्स ऑटोमेटिकली फ्रॉम द इनसाइड इन द एम्प्लॉय एज इट विलिंगनेस टू डू द वर्क। जब तक एम्प्लॉय अपने विलिंगनेस से कोई वर्क नहीं करेगा तब तक हम लोग गोल्स को अचीव नहीं कर पाए। तो दैट इज द नोन एज द मोटिव, मोटिवेशन दैट कम्स फ्रॉम द इंटरनल फीलिंग ऑफ द वर्कर्स और एनी पर्सन, एडुकेशन में भी आपका स्टूडेंट्स का भी, जब तक आप इंटरनल फीलिंग्स आपके अंदर नहीं आए आप कोई भी वर्क नहीं परफॉर्म करोगे अच्छी तरह से। एक जबरदस्ती से वर्क करना एक खुद से करने में डिफरेंट रहता है, मतलब एक कोई जबरदस्ती फोर्सली आपको कोई वर्क करा रहा है और एक अपने आप इच्छा से कोई वर्क करे, उसमें क्या डिफरेंट है आप लोग खुद ही देख लोगे। सपोज आप लोग को कहीं भी कोई भी वर्क पढ़ने के लिए बोला जाए तो उस पर अगर आपको फोर्सली बोला जाए तो आप लेकर तो बैठे हैं बुक लेकिन आप उसको लर्न नहीं कर पाओगे। अगर वही चीज आप अपने से बैठे हुए कि नहीं हमको पर्टिकुलर वर्क ये स्टडीज करना है खुद से करना है, हमारा ये मेरा एग्जाम हमको करना है, हमको ये टारगेट अचीव करना, तो वो देखो तो आप कम समय में उस वर्क को बहुत ही अच्छे से करोगे। दैट इज नोन एज अ मोटिवेशन। तो मोटिवेशन कम्स ऑटोमेटिकली फ्रॉम द हार्ट, मतलब जो अपने अंदर से आता है फीलिंग हमारे अंदर से, उसको हमको बोलते हैं मोटिवेशन। क्लियर? तो नेक्स्ट विल कम टू द फीचर्स ऑफ द मोटिवेशन। तो व्हाट आर द फीचर्स ऑफ द मोटिवेशन? फर्स्ट, मोटिवेशन इज अ साइकोलॉजिकल फिनोमेना। मोटिवेशन इज अ साइकोलॉजिकल फिनोमेना मीन्स देयर मोटिवेशन इज एन इंटरनल फीलिंग विच मीन्स इट कैनॉट बी फोर्स्ड ऑन एम्प्लॉय। द इंटरनल फीलिंग सच एज नीड्स डिजायर एज एक्सपीरेशन एक्सेट्रा मीन्स यार द मोटिवेशन इज अ साइकोलॉजिकल मीन्स क्या साइकोलॉजिकल मीन्स क्या होगा मोटिवेशन हमारा मानसिकता है कि हम एक्सटर्नल मोटिवेट मिल रहा है कि हमको इंटरनल। बहुत लोग को एक्सटर्नल मोटिवेट भी मिलता है, दूसरों को देख से प्रेरणा मिलता है कि वो अगर मोटिवेट कर रहा है तो उसको लगता है कि नहीं हमको करना चाहिए। अब बहुत लोग को आता है इंटरनल मोटिवेशन तो अपने अंदर से वो खुद से उनके अंदर फीलिंग्स होता है नहीं वी हैव टू डू द वर्क, वी हैव टू डू दैट पर्टिकुलर वर्क परफॉर्म द बेस्ट रिजल्ट। दैट इज नोन एज द इंटरनल फीलिंग। यहाँ बोल रहा है मोटिवेशन इज अ साइकोलॉजिकल फिनोमेना, मतलब हमारा मानसिकता है वो हम लोग का अंदर से ही आता है। तो मोटिवेशन इज एन इंटरनल फीलिंग, इंटर मतलब हमारे अंदर से फीलिंग आता है विच मीन्स इट कैनॉट बी फोर्स्ड ऑन एम्प्लॉय मीन्स इट कैनॉट बी फोर्स्ड टू द एम्प्लॉय टू डू दैट पर्टिकुलर वर्क। क्लियर? द इंटरनल फीलिंग्स सच एज नीड्स डिजायर एस्पिरेशन। नीड्स डिजायर मतलब कुछ इंटरनल फीलिंग्स होता है जो हम लोग मैस्लो थ्योरी में पढ़ेंगे, मैस्लो द नीड ऑफ हायरार्की थ्योरी, उसमें कि क्या साइकोलॉजिकल नीड है। कुछ लोग की जो साइकोलॉजिकल नीड्स होता है उसमें हम लोग उसके लिए वो डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव करते हैं। सपोज आप हमारा साइकोलॉजिकल नीड्स क्या है, फूड क्लोथ एंड शेल्टर, दे आर द साइकोलॉजिकल नीड्स। तो कुछ लोग का होता है सोशल नीड्स, तो इकोनॉमिक नीड्स, बहुत सा नीड्स है वो हम लोग मैस्लो थ्योरी पे। तो हमारा बोला जो इंटरनल फीलिंग्स हमारा कहाँ से आता है, नीड डिजायर एंड एस्पिरेशन, हमारे नीड्स के ऊपर हमारा फीलिंग्स डिपेंड होता है। अगर हमें उस चीज की जरूरत है तो हम उस चीज को अचीव करेंगे। डिजायर अगर हमको उस चीज को लगता है कि नहीं हमको ये चीज अचीव करना है, अगर हमारी जरूरत है तभी हम उसको अचीव करें। बहुत लोग को उस चीज की नहीं जरूरत है तो वो चीज नहीं, दैट इज उससे तो मोटिवेट नहीं होता है, तो वो नहीं अचीव करना है। तो हमारा मोटिवेशन हमारा किस पर डिपेंड्स होता है, नीड्स डिजायर एंड द एस्पिरेशन एक्सेट्रा। क्लियर? सो दिस आर द साइकोलॉजिकल नीड। नेक्स्ट वी बिकम द मोटिवेशन प्रोड्यूस अ गोल डायरेक्टेड बिहेवियर्स। मोटिवेशन प्रोड्यूस अ गोल डायरेक्टेड बिहेवियर मीन्स मोटिवेट इंड्यूस द पीपल टू बिहेव इन सच अ मैनर सो दैट दे कैन अचीव द डिजायर्ड रिजल्ट। मोटिवेशन पर्सन नीड सो सुपरविजन no supervision as we already work in a desired manner. This motivation produce a goal directed behavior here means कि motivation जो आदमी में अपने आप motivate आता है वो अपना goals अपने आप अचीव, उसमें वहाँ पर कोई हमारा supervisor और leaders की जरूरत नहीं होता कि उनको guide करें। क्लियर? तो motivation एक ऐसा चीज है अगर employees में खुद मोटिवेट हो कि वो पर्टिकुलर गोल्स को अचीव कर ले तो वहाँ पर कोई भी मैनेजर्स को सुपरवाइज की जरूरत नहीं है कि हम उसको गाइड करें उसको डायरेक्ट करें।
तो वो गोल हमारा ऑलरेडी अचीव कर सकता है। यहाँ पर बोला है प्रोड्यूस अ गोल डायरेक्टेड बिहेवियर, मतलब ऑलरेडी वो गोल्स को अचीव कर ले विदाउट किसी के इंस्ट्रक्शन और बिहेवियर से। क्लियर? तो मोटिवेट इंड्यूस द पीपल टू बिहेव इन सच अ मैनर सो दैट दे कैन अचीव अ डिजायर्ड रिजल्ट, मतलब उस तरह से बिहेव करता है कि वो अपना गोल्स अपना रिजल्ट खुद अचीव कर रहा है। क्लियर? नेक्स्ट, मोटिवेशन कैन बी पॉजिटिव एज वेल एज नेगेटिव। तो यहाँ पर बोला है मोटिवेशन एक पॉजिटिव इफेक्ट भी है और नेगेटिव इफेक्ट है। तो पॉजिटिव इफेक्ट क्या होता है? पॉजिटिव मोटिवेटर्स आर प्रमोशन, इंक्रीमेंट एंड बोनस, रेस्पेक्ट एक्सेट्रा। तो मोटिवेशन के यहाँ बोला दो पावर टाइप्स के होते हैं, एक पॉजिटिव मोटिवेटर्स होता है, एक नेगेटिव मोटिवेटर्स। तो पॉजिटिव मोटिवेटर्स आर दोस विच मोटिवेट द पीपल that if you perform that particular work, then you will get a increment, you will get the promotion on the job, you will get a bonus or etc. बहुत चीज है अगर, तो ये हो जाता है हमारा पॉजिटिव मोटर। तो sometimes ऐसा होता है नेगेटिव मोटिवेटर्स भी होता है। नेगेटिव मोटिवेटर्स क्या होता है कि sometimes को employee को जो पॉजिटिव मोटिवेटर्स नहीं होता है उनको मतलब बोलने के पर भी वो वर्क परफॉर्म नहीं करें तो उनको एट अ स्ट्रेट मतलब धमका के वो वर्क करा। जस्ट लाइक that if you will not perform the work, that you will get a demotion, your salary will be increment will be stopped, you will get will remove from the job. So ये सब different types of trade द्वारा किसी work को करना। तो motivates two types होते हैं, एक positive motivators and another negative motivator. तो motivators आपको positive भी होता है और negative, जिसमें हमारा दोनों effect करता है। अगर आप positive motivator से आप work करें तो then we will get a promotion, increment and etc. And if you do with a negative, so students come to the next features of the motivation. The fourth feature of the motivation, that motivation is a complex process. Complex process, that motivation is a difficult task. So in order to know, to perform a better result, the manager must know the needs and the desire of the employee. मतलब अगर किसी goals को अच्छे से achieve करना है, तो एक manager के अपने employee के needs और desires का मतलब जानना बहुत जरूरी, तभी वो एक अच्छा परफॉर्मेंस कर सकेगा। क्लियर? तो मोटिवेशन इज अ कॉम्प्लेक्स टास्क। इन ऑर्डर टू मोटिवेट द पीपल अ मैनेजर मस्ट अंडरस्टैंड द वेरियस टाइप्स ऑफ ह्यूमन नीड्स। तो ह्यूमन नीड्स अलग टाइप्स, बहुत से टाइप्स के होते हैं, सम साइकोलॉजिकल नीड्स, सेफ्टी नीड्स, एस्टीम नीड्स, तो दैट विल बी डिस्कस इन द मैस्लो हायरार्की थ्योरी। उसमें हम लोग पढ़ेंगे क्या ह्यूमन नीड्स के डिफरेंट नीड्स है। तो मोटिवेशन इज अ कम्प्लेक्स एज अ डिफिकल्ट टास्क बिकॉज इन ऑर्डर टू नो द नीड्स ऑफ द पीपल द मैनेजर मस्ट हैव टू वेरीफाई व्हाट आर द नीड्स ऑफ द पीपल। मतलब इम्प्लॉय के नीड्स के बारे में पहले मैनेजर्स उसको जानना चाहिए उसके क्या नीड्स है। अगर मैनेजर्स को ये नॉलेज है कि उनकी नीड्स क्या है, उसके बेस पर क्या है, तो वो अच्छे इम्प्लॉय को मोटिवेट कर सकता है। तो विदाउट नोइंग द नीड्स द मैनेजर कैन नॉट मोटिवेट द इम्प्लॉय। So it is a very difficult task to motivate the employee in all and every level. Clear? Next feature, that motivation is a dynamic and a continuous process. How motivation is a dynamic and continuous process? Human beings are ever changing. Means human beings are ever changing means here human needs are changes depending upon their needs. ह्यूमन की नीड्स बढ़ते जाते हैं, ह्यूमन की नीड्स अनलिमिटेड है, वो हमेशा चेंज होता है अकॉर्डिंग टू देयर न्यू इन्वायरमेंट। जिस तरह का इन्वायरमेंट रहता है उस तरह से ह्यूमन की नीड्स भी बढ़ते जाती है। तो देयर डिफरेंट नीड्स इन द ह्यूमन बींग विच मोटिवेट द एम्प्लॉय। तो ह्यूमन नीड्स आर अनलिमिटेड एंड गो ऑन चेंजिंग कंटिन्यूसली, द सेटिस्फेक्शन ऑफ वन नीड गिव द रिस्क टू द अनदर। सो द मैनेजर्स हैव अ कंटिन्यूसली परफॉर्म द फंक्शन ऑफ मोटिवेशन। तो ह्यूमन नीड्स, एक नीड सेटिस्फाई हो रहा है ह्यूमन नीड्स का, दूसरे नीड्स के पास ये हो जा रहा है, एक जैसे सेटिस्फाई दूसरा। तो ये मैनेजर्स का है कि जैसे जैसे ह्यूमन नीड्स सेटिस्फाई कर तो उनका ये मोटिवेशन जो होता है, यही नहीं कि जब एक बार आप मोटिवेट कर दिए फिर स्टॉप हो गए। तो मोटिवेशन टू एम्प्लॉय विल बी अ कंटिन्यूस प्रोसेस, मतलब वो लगातार आपको मोटिवेट हमेशा करते रहना पड़ेगा कि आपका जो भी नीड्स है वो अगर आप मेहनत करोगे तो आपको मोटिवेट, आपको वो गोल्स मिल सकता है। तो here the managers have to be continuously perform the function of motivation. So these are the features of the motivation. Next we will discuss about the need of hierarchy theory, that is the Maslow hierarchy theory. So
So this is the most important topic of this chapter, to know what is the Maslow hierarchy theory. Maslow hierarchy theory kya hai? Maslow hierarchy theory depends upon the needs of the people. मतलब people's के needs के ऊपर depend करता है. So Maslow में क्या क्या है? If the manager know the different needs of the people, then he can perform the function properly. अगर आप employee के side जो भी needs है, अगर उसको manager जान जाए, then he can perform all the functions properly. So what are the different needs? Before performing all the functions, we must have to satisfy the different needs of the people, to know the different needs of the people. So what are the different needs of the people? Here, first is the physiological needs. Physiological needs means here the basic needs of the people. The basic needs here, the food, shelter, and a clothes. These are the basic needs of the people. The first and the foremost needs of the people to satisfy the physiological needs. Here, physiological needs मतलब सबसे पहले हर employee कोई भी है people उसकी जरूरत क्या होती है? हमारा food, clothes, and shelter. So once the physiological needs were satisfied, the people move to the next need. As we know, the human needs are unlimited. As हम लोग की जो needs है वो कभी खत्म नहीं होती है. जितना मिलता है उसके लिए और क्या हो जाती है. तो ये एक है हम लोग का है कि हम लोग का जो नीड्स है, मैस्लो ने सिर्फ फाइव टाइप्स नीड्स में डिस्कस किया है. तो फर्स्ट है फिजियोलॉजिकल में होता हमारा जो बेसिक नीड्स है, जो हर आदमी की जरूरत है, जितने मतलब जो भी है सबकी जरूरत है. तो वंस द फिजियोलॉजिकल नीड्स आर सेटिस्फाइड, द पीपल मूव टू द सेफ्टी एंड द सिक्योरिटी नीड्स. तो व्हाट इज द सेफ्टी एंड सिक्योरिटी नीड? सेफ्टी नीड्स कि हम लोग को जो मेडिकल्स की जरूरत है, इलनेस इन द फ्यूचर में हमारी क्या जरूरत है, वो नीड्स है. सपोज आपको हमारा जो पहले फूड क्लोथ सेंटर्स हो गया, तो सेफ्टी मतलब कि अब कभी हम लोग बीमार पड़ जाए तो उसके लिए हम लोग को भी एज अ मनी एज अ सेफली सिक्योर करना है. फ्यूचर्स में क्या करना है कि कभी फ्यूचर में ऐसा अनसर्टिनिटी रिस्क आ सकते हैं, उसको भी हम लोग हमारे पास मनी रहेगा, अगर पैसा रहेगा तो हम लोग उसको यूज कर सकते हैं ताकि हमारा फ्यूचर सिक्योर रहेगा. तो ये होता है हमारा सेफ्टी. जो एडुकेशन और मेडिसिन के लिए हम लोग ज्यादातर सिक्योर करते हैं कि फ्यूचर हमारे बच्चे के लिए जो भी जरूरत है, तो ये होता है सेकेंड नीड, दैट इज द सेफ्टी एंड द सिक्योरिटी नीड. मतलब अपनी सेफ्टी भी रख सकते हैं और सिक्योरिटी, जब फ्यूचर में हमें कुछ भी जरूरत हो तो हम उसको यूज. तो ये हमारा सेकेंड नीड होता है जो मैनेजर्स को एम्प्लॉय के बारे में जाना चाहिए कि हाँ उनकी सेफ्टी नीड और सिक्योरिटी नीड क्या है. क्लियर? नेक्स्ट द सोशल नीड. सोशल नीड, now once the safety needs and the security needs fulfilled, the next needs of the people come, that the social needs. Social needs means that social needs that the now the people, if they satisfy all two needs, they want to create the friends, relations and the in the society mein apna naam karna chahte taki hum apna hamara naam ho, wo ek image prestige banana chahte taki hamara samaj mein bhi hamara naam ho, wo hota hai social needs. Clear? Social needs bhi ek वन टाइप का नीड, वो ज्यादा बात. ये दोनों बेसिक नीड्स है हमारा, तो सोशलाइजेशन नीड, सेफ्टी एंड सिक्योरिटी नीड. मतलब सोशल नीड इट विल बी डिपेंड अपॉन द हाई लेवल. मतलब आपका जब पैसा वो ज्यादा तब आपको सोशल नीड, मतलब हमारा इमेज हमारी सोसाइटी बने. तो आपका जो सोशल नीड, नेक्स्ट कम द एस्टीम नीड. एस्टीम नीड कम हियर फॉर द टॉप लेवल पीपल्स, मतलब हाई लेवल पीपल्स के लिए होते हैं. जो इनके पास बहुत ज्यादा पैसा होता है वो सोचते हैं कि हम हमारा भी एक अलग रुतबा है, तो वो अपने स्कीम नीड में एक अलग सा उनका इमेज होना चाहिए, वो होते हैं स्कीम नीड. ये ज्यादातर मोस्टली हाई लेवल पीपल्स के बिलोंगिंग्स में आते हैं कि हम लोग का एक अलग सा पहचान रहे, हम लोग का एक अलग रुतबा बने, वो होता है स्कीम नीड. ना आफ्टर सेटिस्फाइड स्कीम नीड, नाउ नेक्स्ट कम द सेल्फ एक्वालाइजेशन नीड. सेल्फ एक्वालाइजेशन नीड मीन्स हियर द पीपल वॉन्ट्स टू बिकम. What the people wants to become? मतलब people मतलब आप लोग क्या बनना चाहते हैं. अगर आपका वो जो नीड्स है, आप कुछ भी बनना चाहते हैं, अगर आपको पढ़ने से लगता है कि हमारा करियर में, तो वो होता है कि हाँ हमको पढ़ के हमको ये बनना है, तो वो होता है हमारा सेल्फ है. मतलब आपकी इच्छा है कि हमको ये बनना है, वो होता है सेल्फ एक्वलाइजेशन. अगर आपका वो नीड्स फुलफिल हो जाता है तब हम लोग का नीड्स कुछ है. मतलब जो भी इच्छा है हमको बनना है कि फ्यूचर से हमको ये बनना है, अगर उस पोजीशन पर आप जाकर वो चीज मिल जाता है, देन सेल्फ एक्वालाइजेशन नीड्स विल बी फुलफिल्ड. तो मतलब जो चीज आपकी कामना है कि हमको बनना है फ्यूचर में,
वो अगर पूरा हो जाता है वो होता है सेल्फ एक्नॉलेजमेंट। क्लियर?